अरे भाई लोगों, आज तो मजा आ जाएगा क्योंकि आज मेरे पास है सिमिक्स का 2.1 होम थिएटर। चलो आज इसका रिव्यू और साउंड टेस्ट सब कुछ करते हैं। ऑनलाइन में इसका प्राइस है 2500 से लेकर 3000 रुपया। हमें इधर पे 2 सैटेलाइट्स मिल जाते हैं 3-3 इंच वाले, और ये एक सैटेलाइट है 4 ओम का। इसका सबवूफर को देख लेते हैं जरा कि कैसा है। ये जाली को खोल के सबवूफर तो मेरे को काफ़ी अच्छा लग रहा है। वो तो साउंड क्वालिटी में पता चलेगा कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है।